जब भी हमें हिचकी आता है तो हम पानी पीते हैं। पानी पीने के बाद भी हमारी हिचकी रुकने का नाम लेती है। गाइस, हिचकी को रोकना तो आसान है, मगर उसको जड़ से ख़त्म करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि हमारी पास्ट की स्ट्रेंज फीचर है जो हमारे बॉडी के अंदर आज भी प्रेजेंट है। एवोल्यूशन में ऐसा माना गया है कि हमारे बॉडी के अंदर हिचकी का अब कोई यूज़ नहीं रहा। ऐसा हम जानते हैं कि हमारी जो फैमिली हो एम्फीबियंस से बिलोंग करती है। एम्फीबियंस में क्या होता है, उनके पास गिल्स और लंग्स दोनों होते हैं। जब भी वो गिल्स से सांस लेते हैं उनका लंग्स बंद हो जाता है। ऐसा कभी कभी हमारे बॉडी के अंदर मैकेनिज्म चालू होता है। वैसे तो होता नहीं है, कभी कभी हो जाता है, जिसकी वजह से हमें हिकअप्स आते हैं। तो गाइस, ये फैक्ट सुनकर आपको कैसा लगा चैट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। और आप मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब